एक घर में एक चालाक बिल्ली और शरारती चूहा रहते थे। बिल्ली हर रोज सोचती, आज इस चूहे को पकड़कर मजे से खाऊंगी, लेकिन चूहा बहुत चतुर था। एक दिन बिल्ली ने दूध का कटोरा रखा और बोली, अरे चूहे, आओ ये मीठा दूध पियो, बहुत स्वाद है इसमें। चूहा हंसकर बोला, बिल्ली रानी, तुम्हारे स्वाद का मतलब तो मुझे अच्छी तरह पता है। ये दूध नहीं, मेरे लिए जाल है। असली स्वाद तो आजादी का है। इतना कहकर चूहा तेजी से भागा और बिल्ली के सामने वाली दरार में घुस गया। बिल्ली मायूस होकर सोचने लगी, सच में स्वाद सिर्फ खाने में नहीं बल्कि जीने और आजाद रहने में भी होता है।